हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल कूल फार्मेसी। आज मैं आपके लिए एक ज़ुकाम की बहुत ही बेहतरीन दवा लेकर आया हूँ, जो बहुत ही असरदायक दवा है। ये ज़ुकाम की दवा है जिसका नाम है लिमसेट प्लस। लिमसेट प्लस ज़ुकाम के लिए बहुत ही बेहतरीन दवा मानी जाती है। ये ट्रिपल कॉम्बिनेशन की दवा है जिसके अंदर निमोसिलाइड, फेनलप्रमाइन हाइड्रोक्लोराइड एंड लिवोसेट्रिजिन डाइहाइड्रोक्लोराइड पाया जाता है, जो कि ज़ुकाम, सिर दर्द, छींकें इत्यादि में बहुत ज़्यादा काम करती है। ये दवा दर्द निवारक भी है क्योंकि इसके अंदर एक निमोसिलाइड फार्मूला पाया जाता है जो कि 100 mg का होता है। निमोसिलाइड 100 और इसके अंदर जो दूसरा फार्मूला होता है फेनलप्रमाइन, जो 5 mg का पाया जाता है, जो कि ज़ुकाम के लिए पाया जाता है। और तीसरा फार्मूला है इसके अंदर लिवोसेट्रिजिन है, जो कि 5 mg का है। जैसे किसी की एंटी एलर्जिक, रनिंग नोज़ वगैरह, छींकें वगैरह इत्यादि ज़्यादा आती है तो उसमें इस चीज़ का प्रयोग किया जाता है। तो ये ट्रिपल कॉम्बिनेशन की दवाई है जो कि हमारे खांसी, ज़ुकाम, गला दर्द, बदन दर्द, बुखार इत्यादि में काम आने वाली दवा है। इसका नाम लिमसेट प्लस टैबलेट है, जो कि एक लियो फार्मास्यूटिकल्स द्वारा बनाई गई बेहतरीन दवा है। इसकी पैकिंग जो है वह 10 गोली की आती है। ये 10 गोली की पैकिंग मात्र 59 रुपीज़ की आती है, जैसा कि पर गोली की MRP 5 रुपये 90 पैसे की इसकी यह गोली पड़ती है। और अगर सर्दी में आपको इस दवा का प्रयोग लेना हो तो इस गोली की डोज़ एक सुबह एक शाम खाना खाने के बाद में किया जाता है। और ज़्यादा दिक्कत हो तो इस गोली का प्रयोग दिन में 3 बार भी कर सकते हैं। ये गोली बिल्कुल सेफ़ है और खांसी ज़ुकाम के लिए बहुत ही असरदायक दवा मानी जाती है। और मैं आप सभी लोगों से गुजारिश करता हूँ कि आपको अगर कभी खांसी, ज़ुकाम, गला ख़राब, बुखार हो तो आप इस गोली का सेवन करें और खांसी ज़ुकाम से राहत पाएँ, क्योंकि ज़्यादा से ज़्यादा डॉक्टर इस गोली के ऊपर विश्वास करते हैं और इसे अपने पर्चे पर प्रिस्क्राइब करते हैं। और मैं ये चाहता हूँ कि आप ज़्यादा से ज़्यादा इस दवा का सेवन करें और अपने डॉक्टर की सलाह अवश्य लें।